एक बार एक बंदर आम के पेड़ पर रहता था और मजे से रसीले आम खाता था। एक दिन उसका दोस्त गोरिल्ला बना। बंदर ने उसे भी आम खिलाए और दोनों की दोस्ती गहरी हो गई। लेकिन एक दिन गोरिल्ला की पत्नी ने जिद की कि वह बंदर को खाना चाहती है। मजबूरी में गोरिल्ला बंदर को घर दावत पर बुलाने गया। रास्ते में सच्चाई बताई। चालाक बंदर बोला, अरे मैं तो अपनी सबसे जरूरी चीज पेड़ पर ही भूल आया। गोरिल्ला उसे लौट आकर पेड़ पर लाया। बंदर फुर्ती से पेड़ पर चढ़ गया और बोला, ऐसी दोस्ती से तो अकेलापन भला। गोरिल्ला शर्मिंदा होकर लौट गया। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया